अगर आपकी वीडियो पर 10-15 व्यूज ही आता है तो इस वीडियो को देखने के बाद आपकी वीडियो पर भी व्यूज आना स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर देखिए मेरी हर वीडियो पर अच्छा खासा व्यूज आता है क्योंकि मैं अपनी वीडियो को अच्छे से अपलोड करता हूँ। आप क्या करते हो कि आपकी जैसे ही वीडियो रेडी हो जाती है हाथों हाथ वीडियो को अपलोड कर देते हो, जो की वीडियो अपलोड करने का अच्छा वे नहीं है। यहाँ पर जब भी आप वीडियो अपलोड करने के लिए जाते हो यहाँ पर आपको 3 ऑप्शन देखने को मिलते हैं। अगर बिना सोचे समझे किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट करके वीडियो को अपलोड कर देते हो तो आपकी वीडियो पर बिल्कुल भी व्यूज नहीं आएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपके चैनल का नाम क्या है कमेंट कर दो। अगर विनर रहते तो आपके चैनल का फ्री प्रमोशन कर दूंगा एंड विनर वही होंगे जो मेरे सब्सक्राइबर होंगे। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पर हर छोटा क्रिएटर वीडियो को पब्लिक करके अपलोड कर देता है, जो कि वीडियो अपलोड करने का बिल्कुल गलत तरीका है। यहाँ पर वीडियो को लिस्टेड में अपलोड करके 2 घंटे के लिए छोड़ देना है। इसी बीच यूट्यूब आपकी वीडियो को रिव्यू करेगा, जिससे है कि आपकी वीडियो को सही ऑडियंस तक पहुंचाएगा एंड 2 घंटे के बाद वीडियो को पब्लिक कर देना है। अगर ऐसे ही 4 से 5 दिन तक रेगुलर वर्क करते तो आपको अच्छा खासा रिजल्ट देखने को मिलेगा।